तो देख सकते हो मेरे पास एक LCD आया था, ठीक है। उसमें मैंने ही कुछ दिन पहले ये बोर्ड डाल कर दिया था, ठीक है। यूनिवर्सल बोर्ड मैंने फिट किया था इसमें। तो कुछ दिन बाद इसका कस्टमर का यार एक कंप्लेन आ गया कि भैया देखो यार इसमें ना ऑडियो प्रॉब्लम आ रहा है। तो मैंने IC भी इसका चेंज कर दिया, वोल्टेज भी प्रॉपर बन रहा है, फिर भी इसका ऑडियो यहाँ से नहीं बन रहा था, ठीक है। तो मैंने यार इस साइड पे बहुत सारा काम करा, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा था कि साला क्या करूं, क्योंकि कस्टमर ये कोड से तो नहीं चला रहा था, AV1 AV2 से नहीं चला था, HDMI से चला था। अगर इस दोनों से चलाता तो मैं तो ऑडियो बोर्ड लगा करके ये वाला ऑडियो बोर्ड, या इससे बड़ा वाला भी एक आता है, मैंने यहाँ पे वो बड़ा वाला सेट किया हुआ फिलहाल में, तो वो लगा करके यहाँ से पिन से डायरेक्टली ऑडियो मैं दे सकता था। पर HDMI से यार चलाता था, तो वो मेरा यहाँ पे दिक्कत आ रहा था कि साला मैं HDMI में यहाँ पे इसका ऑडियो कनेक्शन करता है कहाँ से, मुझे वो समझ में नहीं आ रहा था यार। मैं तो कन्फ्यूज़ हो गया था पूरा। तो मैंने क्या किया पता है, यहाँ से इसका ऑडियो नंबर, ये ऑडियो है इसी का 7 नंबर पिन पे मैंने 12 वोल्ट दे दिया। और ग्राउंड का तो आप इससे भी कहीं से भी